दोस्तों, इस आदमी का बर्थडे पर यह आदमी मॉनिस्टर को केक खाने को देता है। मॉनिस्टर को केक खाने को उठाता है, पर वह नहीं उठता। वह बेड के नीचे झांक कर देखता है तो मॉनिस्टर बेचारा बुखार में कांप रहा था। तुरंत थर्मामीटर से चेक करता है तो उसको बहुत तेज बुखार होने का पता चलता है। वो उसके सिर को आराम देने के लिए सबसे पहले एक हवा का गुलगुला गद्दा लगा देता है। उसके बाद बुखार ठीक होने की टैबलेट देता है। फिर वह आदमी तकिया लगाकर आराम से सो जाता है। जब सुबह होती है तो सबसे पहले मॉनिस्टर उठकर उस आदमी को चाय नाश्ता तैयार करके दे देता है। आदमी यह सब देखकर बहुत खुश होता है।